أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة كان زهوقا.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم علیک۔ ناظرین محترم، خوش آمدید کہیں گے آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو افطار کی خصوصی نشریات احترام رمضان۔ ہر روز کی طرح آج ایک مرتبہ پھر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابوبکر سلطانی کے ساتھ۔ تمام دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو انتہائی محبت اور عقیدت کے ساتھ سلام پیش کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت کے پاک کلام سے باقاعدہ ہماری اس نشریات کا آغاز ہوا، اور آج 17 رمضان کی افطار میں ایک مرتبہ پھر ہم آپ کے سامنے حاضر ہیں۔ 6B فوڈز کے تعاون سے، مرحبا شربت گل بہار کے تعاون سے یہ نشریات ہر روز آپ لوگوں کے سامنے پیش کی جاتی ہے۔ کسی نہ کسی ایک موضوع پر ہم بات کرتے ہیں اور اس موضوع کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ علماء کرام ہمارے پروگرام کا حصہ ہوتے ہیں اور ان پر اس بات رہتی ہے، آپ لوگوں کی رہنمائی ہوتی ہے قرآن و سنت اور احادیث کی روشنی میں۔ رمضان کریم کے اعتبار سے یقیناً ہر گھڑی رحمتوں والی ہے، برکتوں والی ہے، عظمتوں والی ہے، لیکن آج کا جو دن ہے 17 رمضان، آپ سب لوگ جانتے ہیں جس طرح آپ لوگ سحر کے بعد سے لے کر اب تک مختلف جو ہے وہ اپنے اپنی جانب سے پیغام دینے والے تمام جو ہے وہ ٹی وی چینلز اس حوالے سے پروگرامز کر رہے ہیں، تو آج ہم نے بھی 17 رمضان کی اس افطار میں، سب سے پہلے یوم وصال ہے ام المؤمنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے حوالے سے بھی بہت برکتوں والا دن ہے، عظمتوں والا دن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حق و باطل کا ایک بہت عظیم اور پہلا مارکہ جسے غزوہ بدر کہا جاتا ہے، اور پروردگار عالم کی جانب سے جو مدد اتری اس انداز میں صحابہ کرام علیہ مردوان کے ساتھ، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام، یہ جو محبتوں کا انداز تھا، یہ جو کامیابیاں آپ کو سرفراز فرمایا مالک نے، اس کا انداز کیا تھا اور اس کی وجہ کیا بنی، یہ سارے معاملات انشاءاللہ اس پر گفتگو کے لیے ہمارے آج کی نشریات میں ایک مرتبہ پھر آپ کے، میرے، ہم سب کے محبوب حضرت علامہ صاحبزادہ پیرزادہ حفیظ اللہ سوروردی صاحب ہمارے ساتھ آج کی نشریات میں آپ موجود ہیں۔ قبلہ پیر صاحب کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، شکر، ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیر۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی ناظرین محترم، ہمارے آج کے پروگرام میں انتہائی
मुशफिक व मेहरबान शख्सियत हैं और सियासी एतबार से भी आपका ताल्लुक़ है, समाजी एतबार से भी लोगों के साथ एक बहुत प्यार और मोहब्बत का रिश्ता आपका कायम है और एक अरसा दराज से आप इस फील्ड में अपनी नौकरी इस अंदाज़ में पेश कर रहे हैं कि खिदमत खल्क के हवाले से लोगों से बहुत मोहब्बत बहुत प्यार करते हैं। चौधरी कामरान अब्बास साहब हमारी आज की नशियात में आप तशरीफ़ लाए, हम आपको भी वेलकम करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं सर। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। उसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, मिदहत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जहाँ पर इल्म के मौती होते हैं, गुफ्तगू होती है, वहाँ पर रूह की तस्कीन के लिए आका करीम अलैहिस्सलाम का जिक्र होता है। नौजवान हैं, खूबसूरत पढ़ने वाले हमारे मोहतरम भाई इमरान गौस कादरी साहब, हम आपको भी आज की नशियात में वेलकम करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। आज की नशियात में आप तशरीफ़ लाए और अल्लाह के पाक कलाम से हमारी आज की नशियात का बाकायदा आगाज़ हुआ। मोहतरम कारी मोहम्मद इनाम फरीदी साहब, आपको भी वेलकम करते हैं आज की नशियात में। दो बड़े ख़ास मौजू हैं और यकीनन जितना वक्त होता है नशियात में हमारी गुफ्तगू, हमारी कोशिश होती है कि उसी वक्त में रहते हुए गुफ्तगू की जाए। मैं चाहूँगा कि जैसे क़िबला सरवर्दी साहब का इंतखाब हो, उम्मुल मोमिनीन के हवाले से पहले या ग़ज़वे बदर के हवाले से आप ज़रा आगाज़ कीजिएगा, ताकि मौजू के साथ साथ वक्त में रहते हुए दोनों जो है वो मौजूद हम समेट सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका सैयदी या हबीबल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह। आज बड़ा खूबसूरत रमज़ान मुबारक का दिन है, मौजू दोनों ही बड़े खूबसूरत हैं और अगर अपनी माँ का जिक्र करें, उम्मुल मोमिनीन का जिक्र करें, तो उनका भी एक जिक्र कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो मेरे आका अलैहिस्सलाम के साथ उनका टाइम गुजरा है और हुजूर ने जो प्यार उनसे फरमाया है और उम्मुल मोमिनीन में से सबसे ज़्यादा रवायात जो हैं वो अम्मा जान से मिलती हैं। दूसरी बात जो आपने ग़ज़वा बदर के बारे में, चूँकि आज ज़्यादातर यही दिन के अतबार से ग़ज़वा बदर है, बिल्कुल ऐसे। तो मैं इस ज़िमन में थोड़ी सी बात करूँगा कि सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को ये पता होना चाहिए कि जंग की दो किस्मों में से उस वक़्त के हालात में, ठीक है, जो दो किस्में बयान की गई हैं उनमें एक गजवा है और एक सरिया है, सराया भी उसको कहते हैं, भी कहते हैं। इनके बारे में मालूमात होनी चाहिए कि गजवा किसे कहते हैं और सरिया किसे कहते हैं। ठीक, उलमा ने जो बयान फरमाया है कि अब गजवा वो है कि जिसमें बनफसे नफीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शिरकत फरमाई हो, खुद शिरकत फरमाई हो, जंग हुई हो या ना हुई हो, जिस लश्कर में आपने शिरकत फरमाई हो जंग के लिए और आप वहाँ गए हो तो उसे गजवा कहते हैं। साफ जहर है, जिसमें आपने शिरकत फरमाई, आप ही सिपा सलार थे, आपकी मैयत में ही सारा लश्कर जा रहा होता था, और जिसमें मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शिरकत नहीं फरमाई, सहाबा इकराम में से किसी को सिपा सलार बना के या अमीर बना के भेजा है, उसे सराया कहते हैं। ये उस वक़्त के जो जंगी दो किस्में हैं। अब इस एतबार से भी इख्तिलाफ़ राय मौजूद है कि कितने वो गज़वात हैं जिनमें मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने शिरकत फरमाई है। उनमें मुख्तलिफ 22 की रवायत भी है, 24 की भी है, 26 की भी है, 27 की भी है, 29 की भी है, इमाम बुखारी ने 19 की तादाद बताई है। ठीक है, इसी तरह सराया की तादाद में भी इख्तलाफ राय है, किसी ने 70 लिखे हैं, किसी ने, पीर साहब ने जो लिखे हैं, पीर करम शाह साहब ने अपने ज़ियाउन नबी के अंदर, उन्होंने 56 की तादाद लिखी है, ठीक है, और 29 के अतबार से को 85 के करीब बनते हैं। अब आया कि ग़ज़वा बदर जो है ये इस्लाम की, इस तारीख़ इस्लाम के अंदर इस्लाम की पहली जंग और पहला गजवा है। अल्लाह, 2 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, और जंगों की आपको पता है कि ये लड़ाई और झगड़े, अगर एक बंदा अपनी एक जगह से हिजरत कर भी जाए, इसका थोड़ा समस्या को सबाक बता रहा हूँ, हिजरत कर भी जाए जो शरीका बरादरी होती है वो फिर भी पीछा नहीं छोड़ती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मक्का को छोड़ा,
13 साल अपनी ज़िंदगी जो है वो तबलीग इस्लाम की ऐलान नबूवत के बाद मक्का को छोड़ के मदीने आए। अब मदीने यहूदी भी रहते थे, ईसाई भी रहते थे, और बाज़ फिर कलमा पढ़ने वाले मुनाफिकीन भी रहते थे जिनमें अब्दुल्ला इब्ने उबई उनका सरदार था। तो आप जब मदीना तशरीफ लाए हैं तो बिल्कुल 72 के करीब थोड़ी सी तादाद थी मुहाजरीन व अंसार की, इवन के हुजूर के पास घर भी नहीं था, नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद की जगह नहीं थी, उसके बाद खाने का साजो सामान नहीं था। ये सारी चीज़ें जो है ना वो आप, और मदीना उस वक़्त इतना था जितना आज मस्जिद नबी, बल्कि आज मस्जिद नबी बड़ी है। मदीना छोटा था उस वक़्त, मदीना छोटा था। तो 19 माह जब गुजरे हैं हिजरत के बाद, 19 माह यानी 2 हिजरी में 19 महीने जब गुजर गए हैं मक्का से मदीना शरीफ आए हुए, तो उस वक़्त ये मक्का वाले छोड़ नहीं रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके जानिसार इतने आसानी से के बुलाया क्यों गया है और मदीने में क्यों सुकून से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हालांकि जो मेरे मुताले में है कि जिस तरह करबला वालों ने, कूफा वालों ने इमाम अली मकाम को बेशुमार ला तादाद खतूत लिख कर बुलाया था, इसी तरह मदीने वालों ने भी हुजूर को बुलाया था कि या रसूल अल्लाह वहाँ बड़े तंग हैं, बड़े आप के लिए मुश्किलात हैं, आप मदीना तशरीफ लें। तो 19 माह गुजरने के बाद फिर जब इन्होंने मुसलसल जो है वो ताकुब रखा मक्के वालों ने, और अबू सुफियान जो है वो एक शाम का, जिस तरह किताबों में लिखा है कि तिजारत का माल लेके तो वो वापस आ रहा था, मुसलमानों को पता चला, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने सहाबा इकराम को भेजा कि इसको रोको क्योंकि ये माल जो है इस्लाम के ख़िलाफ़ चलेगा। तो इस ज़िमन में अबू सुफियान को जब इल्म हुआ तो उसने एक कासिद भेजा मक्का में, अबू जाल, और अबू जाल वो है कि जिसको मेरे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये मेरी उम्मत का सबसे बड़ा फिरौन है। अल्लाह, एक वो फिरौन था मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का, ये हुजूर की उम्मत का, हुजूर ने फरमाया ये उससे भी बड़ा फिरौन है, तो जो उससे बड़ा फिरौन है वो दुनिया का बड़ा फिरौन है। तो इस ज़िमन में फिर जब वो कासिद भेजा तो अबू जहल ने एक लश्कर तकरीबन 950,000 लोगों का वो एक लश्कर तैयार किया, और वो उस बदर, और वो बदर का जो मकाम है वो तकरीबन आप तो गए होंगे मदीना से को 80 मील के फासले पर है, 80 मील के, जिस की लंबाई जो है वो तकरीबन 5 कोई किलोमीटर है और 4.5 किलोमीटर जो है उसकी चौड़ाई है, ठीक है। ये इतना बदर, और बदर भी बाज़ लोग कहते हैं कि बदर एक बस्ती का नाम है, बाज़ कहते हैं कि बदर एक कुएं का नाम है, उसका पानी बड़ा सफ़ेद था, बड़ा चमकदा था, और बाज़ ने कहा कि कुएं के मालक का नाम बदर था, बारकफ बदर तो था, बदर तो था कि वो बस्ती का नाम है, वो कुएं का नाम है। तो करीम आका अलैहिस्सलाम की तरफ से 313 वो लोग हैं मुहाजरीन अंसार। और जिस वक़्त आपको पता चला कि अबू सुफियान जो है उसका काफिला रोका गया और उधर से मक्का से लश्कर जो है वो एक चल पड़ा, तो आपने भी मुहाजरीन अंसार को जमा किया। उस वक़्त मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने एक खुतबा फरमाया, और खुतबा फरमा के आपने फरमाया कि अब हमने भी यहाँ से जाना है, और अल्लाह का पैगाम भी आ गया है कि वलकद नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन तुम अज़िल्ला फत्तकुल्लाहु तशकुर, अल्लाह का पैगाम आ गया है लिहाजा हमने जाना है। तो उस वक़्त मुहाजरीन व अंसार ने वो मुहाजरीन की तरफ से भी खुतबे दिए गए, और फिर हुजूर की जानिब से फिर अंसार की तरफ से भी। तो इस तरह ये एक वाकया का आगाज़ हुआ। खूबसूरत गुफ्तगू जारी है नाज़रीन मोहतरम। जिस तरह क़िबला सुरवर्दी साहब ने आगाज़ में हदीय तबरीक पेश किया उम्मुल मोमिनीन की बारगाह में हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा की बारगाह में, और उसके बाद ग़ज़वा बदर के जो सियाक़ व सबाक, उस पर आपने कुछ मुख्तसर अंदाज में रोशनी डाली है, और कुछ चीज़ें मज़ीद भी आगे चल कर इंशाअल्लाह साथ साथ हम बात करते रहेंगे। क़िबला सुरवर्दी साहब से सऊदी कामरान अब्बास साहब के जानिब आते हैं। और जो साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि रमज़ान करीम कैसा गुजर रहा है, एक्टिविटीज़ कैसी हैं, लोगों से जो मुलाकात के मामलात हैं वो किस अंदाज़ में हैं, क्या उसमें लगेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इयाका नाबुदु व इयाका नस्तईन। देखिए, रमज़ान तो एक मंथ ऑफ ब्लेसिंग है, और ये हमारी खुशकिस्मती होती है कि अल्लाह ताला हमें रमज़ान का महीना देता है। अल्हम्दुलिल्लाह। और मजहबी लिहाज से हम देखें तो इसमें हर रोज़े का हमें जो है वो एक सवाब मिलता है, और नेकियां जो सगीरा गुनाह है वो निकलते हैं। और अगर हम इसको साइंटिफिकली और मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें
तो एक डॉक्टर को नोबल प्राइज मिला कि जी कैंसर का ट्रीटमेंट, उसने कहा कि आप साल में 30 दिन अगर भूखे रहें तो आपके अंदर का जो इम्यून सिस्टम है वो बैड सेल्स को किल करना शुरू कर देगा, तो उसमें कैंसर सेल किल होना शुरू हो जाएंगे। तो ये भी रोजे का फायदा है, और जिसको साइंस आज मान रही है, जो कि 1400 साल पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। मैं गज़वा बदर पे भी थोड़ा सा बात करना चाहता हूँ कि कुरान पाक में इसको यौमुल फुरकान अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये हक और बातल में जुदाई करने वाला दिन इसको बताया, और वो 313 लोग थे, तो लरजता था ज़माना, हम करोड़ों हैं और करते हैं गुलामी, तो वो जज्बे की कमी आ गई हम में, ईमान की कमी आ गई। आप देखें कि रमज़ान में कुछ दिन कबल हमने इसराइल को तस्लीम किया इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने, और उसने फिर जो आबन रमज़ान के तकद्दस को पमाल किया और बैतुल मक़दस पे हमला किया, तो ये तो दुनिया और आखिरत की जिल्लत खरीद रहे हैं जो लोग ये कर रहे हैं और इस तरह के मामला जो कर रहे हैं। तो हज़रत अली करमुल्ला वजन करीम उन्होंने आधे जो कुफार मक्का थे जी, वो हज़रत अली की तलवार से वासिले जहन्नम हुए। और हम अक्सर कहते हैं कि जब रोम या ईरान या कैसर किसरा की सल्तनतें जब पलटी गईं तो तब हज़रत अली बूढ़े हो चुके हुए थे, ज़ईफ़ हो चुके हुए थे। तो मेन बुनियाद जो थी रोम और ईरान को फतह करने की, वो गज़वा बदर, गज़वा खैबर, बदर हुनैन ही थे। तो उनकी शुजात को देख के बाकियों को भी एक जो है वो तहरीक मिली, और जो है जो कुफार के हौसले पस्पा हुए, और बाकी पॉलिटिकली और वेलफेयर वर्क के हवाले से मैं ये कहूँगा कि मेरा शुरू से एक लगाव है। ठीक है, अच्छा इसकी हम अगर डिटेल में आपसे ले लें, एक ब्रेक करीब है ताकि वो आपकी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा इंशाल्लाह। एक छोटा कमर्शियल ब्रेक है बस, ये उसके बाद इंशाल्लाह जब वापस लौटते हैं तो गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी करेंगे इंशाल्लाह। नशियात देखते रहिए, हमारे साथ रहिएगा। खुश आमदीद कहेंगे नाज़रीन मोहतरम, आप तमाम देखने और सुनने वालों को एक मरतबा फिर इफ्तार की खसूसी नशरियात एहतराम रमज़ान इस वक्त आप लोग देख रहे हैं, और हज़रत अल्लामा क़िबला सुहरावर्दी साहब हमारे मुस्तकिल जो है वो पैनल का हिस्सा हैं, हमारे साथ होते हैं, और चौधरी कामरान अब्बास साहब हमारे आज के मेहमान हैं, आपसे भी गुफ्तगू जारी है। इमरान गौस साहब और अभी हमें ज्वाइन किया है मुमताज़ मोहतरम नौजवान सना खान हमारे भाई फरीद हुसैन फरीदी, आपको भी आज की नशरियात में वेलकम करते हैं, और गुफ्तगू का सिलसिला कामरान साहब वहीं से कंटिन्यू करेंगे जो सोशल एतबार से कुछ बात आप करना चाह रहे थे, और जो ऑफ एयर भी आपने बताया कि मेरा एक बड़ा ताल्लुक ईदी साहब के साथ, वो मैं चाहूँगा एक दो बातें वो भी शेयर करें अगर आप। वो ऐसे था कि यहाँ पे इलामा इकबाल टाउन में मुस्लिम ब्लॉक है, तो वहाँ पे एक बच्चों का एक सेंटर था, तो मेरा उस दोस्त उस गली में रहता था, स्कूल लाइफ की बात है, तो एक बुज़ुर्ग सिक्योरिटी गार्ड की सीट पे बैठ के ट्रैफिक को आता जाता देखते रहते थे। तो मैंने उनके मामू जा रहे थे गली से, मैंने कहा ये कौन है, उन्होंने कहा जी अब्दुस्तार ईदी हैं, यानी ये मेरी उनकी पहली मुलाकात थी ईदी साहब के साथ। तो मुझे बड़ा एक शौक पैदा हुआ कि यार ये बुज़ुर्ग हैं और इतने अच्छे काम करते हैं, टीवी पे देखा हुआ है। तो उन्होंने कहा बेटा मैंने अल्लाह के लिए और जो है लोगों की भलाई के लिए सारा प्रोजेक्ट खिदमत के लिए सारा काम किया। तो मैंने अपनी पॉकेट मनी से वहाँ पे वो जो सेंटर था मुस्लिम ब्लॉक का, वहाँ पे मैंने कंट्रीब्यूट करना थोड़ा थोड़ा, और मैंने वहाँ पे देखना कि वहाँ पे लावारिस लाशों की तस्वीरें लगी हुई हैं जिनको दफनाया जाता था, फिर बच्चे थे जिनको वहाँ पे तलीम दी जाती थी, रहाइश दी जाती थी, खाना दिया जाता था। तो वो एक टर्निंग पॉइंट था मेरी लाइफ का कि जो एक रेगुलर आदमी लाइफ गुजारता है तो उसका कोई मिशन नहीं होता ज़िंदगी का, ऐसे ही ऐसे ही। तो वो मैंने एक मिशन तय कर लिया कि मैंने जो है एक वेलफेयर के लिए एक अपनी ज़िंदगी को वक्फ करना है।
तो फिर एदी साहब के साथ कुर्बतें बढ़ती गईं, फिर कराची जाना, तो कारोबारी मेरा दफ्तर भी था वहाँ पे, तो वो फिर खारादर जाना उनके पास बैठना। तो एक बार ये हुआ कि उनका एक ड्राइवर उनके कमरे से 5 करोड़ लेके तो भाग गया, तो मैं अगले दिन फिर कराची था तो मैं उनके पास गया, तो मैंने कहा आपका नुकसान हो गया तो मैं हाजिर हुआ आपके पास, तो जो रेगुलर होता है उससे मैं कुछ ज़्यादा करना चाहता हूँ, चेक बुक लेके आया हूँ। उन्होंने कहा नहीं, रात को वो मलिक रियाज आया था, वो मेरा नुकसान पूरा कर गया। अच्छा, तो तुम जो करते हो रेगुलर वही करो। क्या बात। तो मैंने एक दिन सोचा अबू बकर भाई के चैरिटी वर्क से 22 करोड़ लोगों की जिंदगी नहीं बदल सकती। ठीक, अगर हमें 22 करोड़ लोगों के हालात बदलने हैं तो उसके लिए अच्छी पॉलिसी बनानी होगी, और अच्छी पॉलिसी के लिए हमें पार्लियामेंट में जाना होगा, कानून साजी अच्छी करनी होगी, और पार्लियामेंट में जाने के लिए आपको कोई सियासी जमात और सियासी जमात के लिए यकीनन इमरान खान साहब से अच्छा कोई ऑप्शन नहीं था। तो फिर मैंने 2006 में आपका इंतखाब फिर खान साहब के हवाले, इमरान खान साहब के साथ, जब से सफर जारी है। माशाल्लाह वेरी नाइस, और ये बड़ी अच्छी एक शॉट जो है वो टाइम में आपने जो है वो अपना स्केड्यूल भी बताया, और चूंकि अटैचमेंट का हो जाना जिस तरह सोशल वर्क के हवाले से माशाल्लाह आपके लाइफ में, और अभी भी माशाल्लाह खिदमात हैं, और स्पेशली रमज़ान चूंकि ज़ाहिर आजकल भी मसरूफियात आपके उस हवाले से चल रही होती हैं, गुफ्तगु साथ साथ इंशाल्लाह जारी रहेगी। हमारे साथ चौहान साहब भी हैं, क़िबला सुर जा रहा था, हर रोज़ हम दुआ करते हैं रमज़ान करीम की इन मुबारक सातों में परवरदिगार आलम सब पर अपना करम और अपना फ़ज़ल फरमाए, मुल्क पाकिस्तान की बिलखसूस मालिक कायनात खैर फरमाए, और जो हिफाजत कर रहे हैं इस मुल्क की अपनी अपनी जानिब से मालिक उनकी भी खैर फरमाए। क़िबला सुरवर्दी साहब की जानिब एक मरतबा फिर बढ़ते हैं, और आज दूसरे एतबार से तो आपके भी हामी हैं, आपके साथ हैं, आपकी भी मोहब्बत उस हवाले से सियासत में रहती है, और चूँकि लेकिन रिलेट उस हवाले से है असल में चीज़ें। कहा था इस ऐसे डिनाई कोई शख्स नहीं कर सकता, कोई इंसान नहीं कर सकता, उस इसलिए कि इकरार और इनकार दोनों हैं। अगर हम किसी चीज़ का इकरार कर रहे हैं तो आप इनकार कर रहे हैं, बेसिकली है तो सियासत ही। बिल्कुल ठीक, लेकिन मैंने पहले भी कई दफ़ा बताया कि सियासत एक अरबी का लफ्ज़ है जिसका माना रहनुमाई करना है, लोगों के काम आना है, खिदमत खलक करना है, किसी को सीधे रस्ते पे चलाना है, ये सारे ये इसके और बुखारी और मुस्लिम की बकायदा इसके बारे में हदीस वाज़ह है कि बनी इसराइल की सियासत उनके अंबिया इकराम करते थे और मेरे बाद मेरे खुलफा करेंगे, तो इसलिए इसे कोई डिनाई नहीं कर सकता। ये अलहदा बात है कि कुछ इजहार करते हैं, कुछ अंदर रखते हैं। और अगर हम अपने मौजू के हवाले से बात करें तो उस एतबार से ये वजाहत है ना जी, यानी सरकार दो आलम की रहनुमाई में सहाबा का जो है वो बातिल के सामने डट जाना, और फिर मदद जो फरिश्तों की सूरत में मालिक की जानिब से आई, और फिर कामयाबी ऐसी हुई कि आज गजवा बदर के हवाले से दुनिया में यकीनन जो है वो मशाल रहा इस हवाले से। देखें इस चीज को समझना जरूरी है कि मक्के 13 साल मक्की जिंदगी में यह चीज क्यों नहीं हुई, अल्लाह पर यह चीज क्यों नहीं हुई। ठीक, वहां सिर्फ या कलमा था या नमाज की फर्जियत हुई है, बाकी जितने अहकामात हैं वो सारे हिजरत के बाद के हैं। हिजरत के बाद, ठीक है। और इसके लिए जरूरी था कि आप किसी न किसी रियासत को मार्ज़े वजूद में लाएं। ठीक है, आप रियासत के लिए रियासत का होना जरूरी है, होना जरूरी, किसी पैगाम को पहुंचाने के लिए रियासत का अमीर होना जरूरी है। ठीक है, तो इसलिए जब आप मदीना शरीफ और आपने रियासत मदीना का आगाज किया, ये पहली रुए जमीन पर उस वक्त इस्लाम की एक रियासत थी, स्टेट, पहली स्टेट, और यहीं से आपने तमाम जितने ममालक थे उनको आपने खतूत भेजे, और उन खतूत के अंदर आपने बताया कि इस्लाम है और आप इस्लाम कबूल करें। और यही बात थी कि आस्ता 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 पहला साल गुजरा, दूसरे साल ये देखें रोजा है ये 2 हिजरी में है, जकात है ये 2 हिजरी में है, ये छोटी ईद है ये 2 हिजरी में, ईद उल फितर जो है, ईद उल जुहा ये 2 हिजरी में है। इसी तरह इस्लाम का पहला मार्का, पहला गजवा इस्लाम का जिसे गजवा बदर के नाम से पुकारा जाता है, ये भी 2 हिजरी है। ठीक,
तो रसूल अल्लाह ये देखे ना, ये सारे सियासी अब खुद जब भी वो लश्कर जाते थे और छोटे छोटे वो जो सराया हैं कि आप छोटे छोटे यूनिट में 10 साहबे कराम को, 5 को, 4 को, जिसे आज के दौर में मेरा ख्याल गुरीला वार कहते हैं, ठीक है, गुरीला वार, तो उस टाइम का भी ये गुरीला वार होता, 4-5 साहबे कराम को भेज दिया जाता था कि चले जाएं वहाँ जाके बस्तियों में, और फिर बस्तियों को भेजा जाता था दूर दराज जो लोग रहते थे, साहबे कराम को जाएं उन्हें जाके समझाएं कि इस्लाम है, दीन इस्लाम की खिदमत करें, मोहब्बत का, किसी तरीके किसी को डरा के, किसी तरह प्यार से, तो वो एक छोटे छोटे यूनिट भेजे जाते थे। और जब ये गजवा बदर हुआ है तो ये तमाम सियासी पहलुओं को सामने रखा गया। जब पहला आपने खुतबा इरशाद फरमाया, आप मुसलमानों के पास था क्या जी? 2 घोड़े थे, ठीक है, कोई 20 के करीब ऊंट थे, कुछ 6 करीब जीरा थी, कोई 8 के करीब तलवारें थी, ये सामान था। 1000 काफरों के लश्कर का मुकाबला करने के लिए 313, और उन 313 में भी हज़रत सैयदना उस्मान गनी को मदीना पाक छोड़ दिया, क्योंकि हज़रत रुकैया की तबीयत नसाज थी, वहाँ तो 312 गए हैं, 312, लेकिन उन 312 में शुमार, चूँकि हकीकत यह है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम के आप फरमा दें ये काम करना है तो वो इतबा है, आप रोक दें कि नहीं करना वो भी इतबा है। आपने सैयदना उस्मान गनी को कहा कि आपने मदीना पाक में रहना है हज़रत रुकैया की इयादत के लिए, तैमारदारी के लिए, उनकी देखभाल के लिए, लेकिन आप उन गाजियान बदर में शामिल हैं। शुमार किया गया, जितना माल गनीमत था उनमें बराबर उन्हें मतलब हिस्सा दिया गया। तो आपने जो खुतबा इरशाद फरमाया इतनी सी तादाद में, इसीलिए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब आपने दुआ मांगी तो फरमाया कि महबूब मैंने तेरी मदद फरमा दी है, तुम अपने गुलामों को कहें कि मेरा शुक्र अदा करें, वाला कदर नासराकुमुल्लाहु बिबदरी मानतुम अज़िला। अब मदद आई कैसे? कुरान पाक पढ़ें तो मदद ये है कि पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इस्ता सगीसुन रब्बकुम फस्तजाब लकुम अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फ मिनल मलाइकति मुर्दफीन, महबूब मैंने 1000 फरिश्तों की जमात भेज दी है, भेज दिए 1000 जमात भेजी है। फिर फरमाया बिसलासति आलाफ मिनल मलाइकति मुनज़लिम, मैंने 3000 भेजे। फिर फरमाया बिखमसति आलाफ मिनल मलाइकति मुसव्विमीन, मैंने 5000 भेजे। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। तो ये अच्छा, अब छोटा सा एक सवाल ये है जी कि जिस तरह पहले भाई बात कर रहे थे कि मिनॉरिटी और मेजॉरिटी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, ये अक्सरियत है ये गालिब आ जाएगी, मुमकिन ही नहीं है, ठीक है, ये अकलियत में है मिनॉरिटी में है, ये गालिब नहीं आ सकते, मुमकिन ही नहीं है, ठीक है। गालिब किसने आना है? गालिब वो आएगा जिसका नजरिया दुरुस्त होगा, वाह वाह वाह, जिसका जज्बा जो है वो मजबूत होगा, मजबूत होगा, जिसकी नीयत बड़ी स्ट्रॉन्ग होगी, बहुत अच्छी बात। वो अगर मिनॉरिटी में भी है, ये 313 तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में नहीं फरमाया, सूरत तौबा पढ़े 10वां पारा पढ़े कि मालिक रब्बुल आलमीन ने फरमाया है कि मैंने तुम्हारे 20 जो है मैंने 200 पे गालिब कर दिया, गालिब कर दिया, मैंने तुम्हारा 101,000 पे गालिब कर दिया। तो इसलिए मिनॉरिटी और मेजॉरिटी का ये नहीं है कि मेजॉरिटी उनके पास 1000, अब 1000 के लिए आप पढ़ते रहे होंगे कि 10 ऊंट रोजाना जबा होते थे उनकी खुराक के लिए, और मुसलमानों के पास सिर्फ 20 ऊंट थे सवारियों के लिए, 3-3, 4-4 होकर सवारी कर रहे हैं, और 6 जिरा हैं और 8 तलवारें इनके साथ, हाथों में स्टिक हैं, छड़ियां हैं खजूर की, और इनके साथ हकीकत क्या था कि नजरिया बड़ा मजबूत था, नजरिया मजबूत, ईमान और सिपा सलार मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम थे, और इतना नजरिया मजबूत था, ईमान इतना मजबूत था कि उन्होंने कहा था कि इज़ब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हावना काइदून, या रसूल अल्लाह आप कभी सोचना भी ना कि हम कौम मूसा की तरह करेंगे, हम आपके आगे लड़ेंगे, पीछे लड़ेंगे, दाएं लड़ेंगे, बाएं लड़ेंगे, आप हमें ऐलान कर दें हम समंदरों में छलांगे लगा दें, या रसूल अल्लाह ऐसा नहीं होगा। जब किसी को मान लिया तो फिर यकीनन इस अंदाज में जब आप किसी मैदान में उतरते हैं तो कामयाबी होती है। रियासत मदीना की बात जो है वो क़िबला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, तनकीद कोई नहीं है, रमज़ान का महीना है, खूबसूरत पैगाम है, दुनिया देख रही है, लेकिन आप और आपकी तमाम जो पार्टी है सियासी, यानी आप ये समझते हैं
कि आपका जो किरदार है माशरे में, लोगों से एक मुलाकात है, यानी ट्रैक ठीक है, आप अपनी मेहनत कर रहे हैं, क्या इस हवाले से कहना चाहेंगे? जी देखिए भाई, ये बात एक आम पाकिस्तानी के हवाले से कहना चाहता हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर के हवाले से नहीं कहना चाहता कि मैंने आज तक पाकिस्तान में सिवाय इमरान खान साहब के किसी सियासी रहनुमा को, सियासतदान को ये कहते नहीं सुना, चाहे उसमें मजहबी हैं, लिबरल पार्टीज़ हैं, लसानी पार्टीज़ हैं, वतन प्रेस पार्टीज़ हैं, कोई भी, किसी को मैंने ये नहीं सुना कि किसी ने ये कहा हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लीडर हैं। ये सिर्फ इमरान खान साहब ने कहा, उन्होंने 15 मार्च को इस्लामोफोबिया का डे अप्रूव करवाया, रहमतुल आलमीन कॉन्फ्रेंस जो है अथॉरिटी बनाई, और अशरा जो है हमारा जैसे रबीउल अव्वल स्टार्ट होता है रहमतुल आलमीन के हवाले से वो स्टार्ट करवाया। तो ये सारी चीज़ें, बहुत सी जमातें आईं और मुसलसल इकतदार और ताकत में भी रहीं, लेकिन उन्होंने ये मामलात नहीं किए जो दीन की खिदमत इमरान खान ने किए। बिल्कुल ठीक है, अच्छा ये बड़ी अच्छी बात है, और उसी जो है वो खिदमत के साथ साथ जो तमाम कारकुनान हैं, ज़ाहिर है उनका जोश, उनका जज्बा और उनकी मोहब्बत जो हमें नज़र आती है सारी, उसके साथ साथ है, और ये एक बड़ी कामयाबी है। अगर तो जिस तरह पहले आपने खुद ही कहा कि सियासी सारे मामला से बाला तर हो के, तो इंशाल्लाह हमारी दुआ है कि जी अल्लाह करीम कामयाबी दे और इसमें कामरानी अता फरमाए। ये मोहब्बतों का सफ़र इंशाल्लाह जारी वसारी है जी, खूबसूरत गुफ्तगू हमारे साथ साथ जारी है, उलमा से भी और कामरान अब्बास साहब भी हमारी आज के नशियात के मेहमान हैं, और उसके साथ साथ चूँकि हम जिक्र मुस्तफ़ा भी सुनते रहते हैं तो ये नशियात का हिस्सा होते हैं, और हमारी कोशिश है चूँकि आज के दिन के हवाले से बहुत ख़ास दिन चुके हैं और उसके हवाले से भी पैगाम इंशाल्लाह हम लेंगे, लेकिन यहाँ पर अभी एक वक्त हुआ है ब्रेक का, ब्रेक से वापस लौटेंगे इंशाल्लाह। नशियात देखते रहिए, एहतराम रमज़ान हमारे साथ रहिएगा। खुश आमदीद नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं इफ्तार की खसूसी नशियात एहतराम रमज़ान, गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी है माशाल्लाह, और ख़ूबसूरत अंदाज में हमारे मेहमान गुफ्तगू फरमा रहे हैं, और आज के मौजू पर भी बात करते हैं माशाल्लाह, अल्लाह ने बहुत करम नवाजी आप पर भी फरमाई, और उन्हीं का लिखा हुआ ये खूबसूरत जमजमा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया गया। सरवर साहब क़िबला, ग़ज़वा बदर के अतबार से और जंगी हालात के अतबार से, फिर सियासत के हवाले से, मतलब ये सारी चीज़ों को अगर हम ऐड कर लें, इकट्ठा कर लें, तो आज के जो मनसब पर हमारे बैठे हैं अहदेदारान, उनके लिए भी इस हवाले से कोई पैगाम है इस ग़ज़वा बदर के हवाले से, या फिर ये उम्मत के लिए बस एक नॉर्मल तरीके से हम पैगाम दे रहे हैं, कोई ख़ास पैगाम भी है? देखें, पूरा इस्लाम जो है और पूरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत है जी, वो हमारे लिए पैगाम है। बेशक बेशक, हुजूर की सारी सीरत हमारे लिए पैगाम है, अम्मा जान की सारी सीरत हमारी औरतों के लिए पैगाम है, सईदा पाक की सारी सीरत हमारी बच्चियों के लिए पैगाम है। हम समझते नहीं हैं, हम देखते नहीं हैं, हम पढ़ते नहीं हैं, हम सुनते नहीं हैं, हकीकत ये हम अमल नहीं करते, अमल नहीं करते, लेकिन देखें ना कि ये इतना बड़ा पैगाम कि आलम इस्लाम को बताया गया कि नहीं भाई, तादाद कम है, थोड़ी है, असला है नहीं है, खाने के लिए है नहीं है, कुछ नहीं है, परवाह नहीं है इस चीज़ की, लेकिन अगर तागूती ताकतें आपके सामने हैं तो आप खड़े हो जाएं, स्टैंड कर जाएं। बिल्कुल ठीक, कारी साहब ने तलावत नहीं की, जाल हक को वज़ाहकल बातल इन्नल बातल कान ज़ुका, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का फतह हुआ है तो जब आप झंडा लेके और अपनी ऊँटनी पर सवार थे तो मक्का के अंदर जब दाखिल हुए तो कौन सा जुबान पर नारा था? यही था, जाल हक को वज़ाहकल बातल इन बात लकान जहूका। तो हकीकत यह है कि ये जितने गजबात, अब घर बैठे तो आपको कोई नहीं देगा, अगर आप कहें कि हमें कोई अमेरिका दे दे, हमें कोई फलाना मुल्क दे दे, फलाना दे दे, जिस तरह आज हम भीख मांग रहे हैं कि अल्लाह माफ़ करे, इस तरह तो ये इस्लाम की तारीख ही नहीं है, इस्लाम की तारीख ही नहीं है कि हम इस तरह भीख मांगे। और अगर मुझे बताएं कि 10 साल पीरियड है मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदनी, पहला साल गुजरा है, पहला साल, और उसके बाद आप दूसरे साल से आगाज कर लें, कितने साल आपने गुजारे हैं? 29 गजवात नहीं तो 19 गजवात ही ले लें, ठीक है 19 ही ले लें, उसके बाद आप 56 के करीब सराया ले लें, छोटी छोटी जंगें, एक जंग लग जाए ना
तो कहते हैं कि हमारा मुल्क 50 साल पीछे चला गया, पीछे चला गया। ऐसे ही। अब मुझे बताएं कि इस 9 साल 10 साल के पीरियड में कितने गजवात आपने जंगें लड़ी हैं, गजवात की सूरत में, सराया की सूरत में। क्या जब मेरे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, आपको पता है कि उस वक़्त रियासत मदीना, जब आप मदीना पाक में गए थे, उस वक़्त रियासत मदीना जो थी, मदीना शहर आज की मस्जिद नबी से भी छोटा था, लेकिन जब आपका विसाल हुआ है तो 9 लाख मुरब्बा मील पर उस वक़्त रियासत मदीना फैली हुई थी। बिल्कुल ठीक, 9 लाख मुरब्बा मील पर। और जब सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के 2.5 साल 2.5 साल जो आपका पीरियड है, जब आपका विसाल हुआ है तो उस वक्त तकरीबन 11 लाख पर रियासत मदीना फैली हुई थी। ठीक है। तो इसलिए ये पैगाम दिया गया है, ये गजवात हमारे लिए बहुत बड़ा पैगाम है कि आप अपने जज्बे जो हैं उनको जिंदा रखें। आप ये ना कहें कि जंग लड़ेंगे तो ये तो बुजदिली का काम है। अगर इन चीजों को देखा जाता तो 9-10 साल के पीरियड में इतने गजवात और इतने सराया जो जंगें लड़ी गई हैं वो ना लड़ी जाती। पिछले गजवात से, जंगों से जो है वो दीन इस्लाम फैलता है। मुसलमानों के जज्बे जो हैं वो ताकत कुव्वत वो बढ़ती है। ठीक है। ये कम नहीं होती है। और अगर ऐसा होता तो फिर वो अल्लाह के रसूल से ज्यादा लीडरशिप किसकी थी, आपसे ज्यादा कौन जानता था? सबसे ज्यादा आप जानने वाले थे, लेकिन आपने कहा नहीं भाई, निकलो बाहर मैदान में, निकलना है। आपकी सारी जिंदगी आप घर में या मतलब ज्यादा टाइम आपने जो घर गुजारा है, आप मुझे बताएं कि मदीना में जाके जब भी कोई गजवे की बात होती थी, जब भी कोई, तो आप बाहर जाते थे, आप सहाबाए कराम के साथ होते थे। ठीक। आप साथ जाके तो मतलब है कि उनको दिलासे देते। सुभान अल्लाह। तो इसलिए अब अगर उसी गजवा बदर में वो 2 छोटे बच्चों का टाइम है तो मैं मुख्तसर अगर बयान कर दूं, जज्बे की बात है, जज्बा आज भी है, लीडरशिप नहीं है, जज्बा आज भी है, लीडरशिप नहीं है। अगर लीडरशिप है तो लीडरशिप के तनकीद करने वाले उससे ज्यादा कई गुना ज्यादा है। ठीक है। तो वो छोटे मुआज और मुआवस, वो दोनों छोटे बच्चे, उनकी उम्रों में थोड़ा बहुत इख्तलाफ राय है, 7 साल है 9 साल है 11 साल है 15 साल भी लिखी गई है, लेकिन उनका जज्बा देखें कि हजरत अब्दुलरहमान बिन औफ से पूछते हैं, चचा जान ये तो बता दें कि अबू जहल किस मकाम पे है, वो किधर है। अल्लाह, उसने बच्चों की तरफ देखा कि ये दोनों बड़ी सिफारिश के साथ कुश्ती करके हुजूर इनको साथ लेके आए, दोनों इफ्रा के बच्चे हैं, और उसने कहा आपने क्या कहना है। तो आगे उनका जज्बा देखें, जिसको हफीज जलंधरी ने लिखा, सुना है मर जाएंगे या मार देंगे उस नारी को, अल्लाह अल्लाह, मर जाएंगे या मार देंगे उस नारी को, सुना है गालियां देता था रसूले बारी को। अल्लाह, ये जज्बा था। क्या तो इसलिए अब देखें, अबू जहल का जब सर अब्दुल्ला इब्ने मसूद, बहुत बड़े साबी फिकी साबी थे, जब सर कलम करने लगे तो यही वो एक नुक्ता था कि जिसकी बुनियाद पर मेरे नबी ने फरमाया ये मेरी उम्मत का सबसे बड़ा फिरौन है। अल्लाह, कि उसने तो कहा था कि मैं मूसा और हारून के रब पे आमन्ना रब मूसा व हारून, मैं ईमान लाता हूँ, जब यहाँ तक पानी पहुँचा, इसने कहा मेरी गर्दन इधर से काटना ताकि लोग देखें कि ये बहुत बड़ा सरदार है। और फिर अबू जहल ने एक और भी बात की थी कि मुझे ये अफसोस रहेगा, मुझे अगर कोई बहुत बड़े बहादुर अगर मुझे कत्ल करते तो शायद मुझे खुशी होती, मुझे 2 बच्चे जो है ना उन्होंने मारा, ये मुझे अफसोस है। मशअले रा सरकार दो आलम की तमाम जिंदगी, जज्बा है वो फरमा रहे हैं, लीडरशिप नहीं है, तो क्या कहेंगे अपने अंदाज में बताएं। देखिए, हमारे जो कायदे इमरान खान साहब, उन्होंने शुरू से ही अमर बिल मारूफ वल नहीं अनिल मुनकर का प्रचार किया है। ठीक है। और इस्लाम भी हमें यही कहता है, हमारी तालीमात भी यही कहती हैं। आजकल जो मुल्की हालात हैं उसके ऊपर जो तमाम तर नज़रें हैं, अब वो निज़ाम अदल के ऊपर हैं, और निज़ाम अदल को ये अमर बिल मारूफ का जो है मामला, ये आगे लेके चलना है ताकि हम वाकई एक फलाही रियासत बन सकें। और मैं दोबारा कहूँगा कि आज तक इमरान खान के अलावा किसी ने रियासत मदीना का नारा नहीं लगाया। ठीक है। और अमलन उन्होंने ये काम किया है, तो सिर्फ एक लीडरशिप की कमी है। ठीक है। जो कि मैं समझता हूँ कि जिना और इकबाल अला रहमा के बाद अगर हमें कोई लीडर मिला है, भुट्टो साहब को भी शामिल कर लिया जाए। ठीक है, कर लिया तो
वो एक मुतनाज़ा है, प्रोग्राम ऐसा नहीं है। जी जी बिल्कुल। तो मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब हमें मिले हैं पौन सदी के बाद, तो हमारी कौम को इनको ज़ाया किसी सूरत नहीं करना चाहिए। ये मौका है एक कौम बनने का, एक मुल्क बनने का। जितना नीचे आ सकते थे हम आ चुके, जितने तजर्बे करने थे हम कर चुके, तो अब वक्त है कि हम यकजा हो जाएं, तफरके से निकल आएं, एक हो के एक कौम बन के एक प्लेटफॉर्म पे, और इस्लाम का किला बने, एशियन टाइगर बने, इंशाल्लाह बन सकते हैं। यूरोप के देखे ना, ये जर्मनी ने अबू बकर भाई 60s में हमसे कर्जा लिया, UAE यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, दोपहर में बात हो रही थी, 1971 में वो बना है, आज़ाद हुआ है, ठीक है, और वो कहाँ चला गया? ठीक है, ऐसे ही चाइना 49 में हुआ है, वो कहाँ चला गया? तो इवन हम जो दो अलग हुए 1971 में ही, मशरकी पाकिस्तान हमसे अलग हो गया, आज वो भी बेहतर मामलात हैं उनके। तो हमें इन चीज़ों को देखना चाहिए, मुल्की भी और बैनुल अक्वामी जो उफक है 57 इस्लामी ममालिक का, कि कहाँ पे हमें कमी है, क्यों हमें फ़लस्तीन और कश्मीर। आज जेलम और चनाब में माओ बहनों के दुपट्टे बह के आते हैं, अल्लाह अकबर अल्लाह। तो हमारा खून क्यों नहीं खोलता? जब हज़रत कायद अज़म रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि कश्मीर हमारी शाहराग है, और हमारी शाहराग पिछले 75 साल से दबोची गई, इसी अंदाज में, और हम कुछ नहीं कर पा रहे, ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। ये दुआ है जी, और जिस तरह आपने फरमाया है कि हकीकी मानों में अगर तो ये मतलब इस एम के साथ, इस मकसद के साथ आपके पार्टी के रहनुमा आए हैं, अल्लाह करीम कामयाबी दे, हम दुआ करते हैं, और मुल्क के लिए, कौम के लिए, और यकीनन एक प्लेटफॉर्म पर, और हमें जी जी माफिया हमारे मुल्क में इतना स्ट्रॉन्ग है ना, बिल्कुल, कि वो बर्दाश्त ही नहीं करता कि कोई, ये नहीं है कि हमारे मुल्क में किसी चीज़ की कमी है, कमी नहीं, ऐसे कमी ऐसे नहीं है। एक बंदा शौक से आता है, अब खान साहब मुझे बताएं उन्हें किस चीज़ की कमी है, ठीक है, इनके तो चार चार त्रै त्रै दफ़ा प्राइम मिनिस्टर रह के उन्हें को नहीं जानता, और उन्हें प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले दुनिया जानती है। वाह वाह, ये न्यूट्रल बात है, ये मोहब्बत, दुनिया उनसे इश्क करती है, उनसे प्यार करती है, ठीक है। तो इसलिए दूसरा पाकिस्तानी है वो मैं इमरान खान समझता हूं, एक नेशनल हीरो भी है, नेशनल हीरो, वर्ल्ड कप भी दिया, शौकत खानम भी दिया, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आज आपने मुझे भी बोलने पे मजबूर, नहीं जी नहीं, आप अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं जी, और यकीनन सबको राय है, और आप वाली बात है जो पहले आपने कही, तो उसी पर हम इंशाल्लाह साथ साथ चल रहे हैं। वक्त इफ्तार करीब करीब है, खूबसूरत मनाजात सुनते हैं। खुश आमदेद करेंगे नाज़रीन मोहतरम, आप तमाम देखने और सुनने वालों को एक मरतबा फिर इफ्तार की नशरियात। इस वक्त आप लोग देख रहे हैं एहतराम रमज़ान, 17वां रोज़ा हम लोग इफ्तार कर चुके हैं, और शहर कराची और उसके गिरदनवा में रहने वालों के लिए कुछ ही देर के बाद अभी अजान मगरिब का वक्त हो जाएगा। आखिरी लम्हात में प्रोग्राम के बस हम पैगाम चाहेंगे अपने मेहमानों से आज की नशरियात में। सबसे पहले सरवर्दी साहब क़िबला, एक दो जुमलों में इंतहाई मुख्तसर मैं चाहूँगा आज जिस पर मुकम्मल गुफ्तगू की गई, हमारे देखने वालों के लिए पैगाम। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज हमारे जो मौजूआत थे, एक तो उम्मुल मोमिनीन का था, मुख्तसर शॉर्ट गुफ्तगू हो सकी, तो मैं उनके ज़िमन में सिर्फ इतनी बात कहूँगा कि हमारी ख़वातीन जो हमारे मुआशरे में ज़िंदगी गुजार रही हैं, उन्हें उम्मुल मोमिनीन की सीरत को ज़रूर पढ़ना चाहिए, और बिलखसूस सईदा आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनको ज़रूर पढ़ना चाहिए, सईदा पाक फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह को ज़रूर पढ़ना चाहिए, इनकी सीरत को ज़रूर पढ़ना चाहिए। दूसरा रहा कि हमारा जो नौजवान तबका है, जो आज की हमारी जनरेशन है, इनको जितने हुजूर की सीरत में, हुजूर की हयात में गजवात हुए हैं, सराया हुए हैं, या उनके बाद खुलफा के दौर में जो हुए हैं, तो
तो इनको कम अज़ कम उनका मुतालिया ज़रूर करना चाहिए, और उस मुतालिया से ये फ़र्क पड़ेगा कि इन्हें पता चलेगा मेजॉरिटी और मिनॉरिटी का, ठीक है, कि कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास अगर साजो सामान नहीं है या आपके पास पैसा नहीं है और आप अक्सरियत पर गालिब नहीं आ सकते, आप अपने जज्बे के साथ और ईमान की ताकत के साथ अक्सरियत पर गालिब आ सकते हैं। बिल्कुल ठीक है कामरान अब्बास साहब, मैं चाहूँगा आप भी आज की अशियात में पैगाम हमारे देखने वालों। मैं एक तो जो ख्वातीन है, मेरी माएँ बहनें जो बेटी हैं उनके लिए उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जो उस्वा है, जो ज़िंदगी है, वो ख्वातीन को फॉलो करना चाहिए, और जो ये तागूती दौर है और जो नया दौर है इनको उनको यकसर मुस्तरद करके अम्मा आयशा की उस्वा पे चलना चाहिए। गज़वाए बदर जो हमें ये अमर बिल मारूफ और नहीं अल मुनकर का दर्स देता है, अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है कि अच्छाई का प्रचार करो, बुराई को रोको, और मैं पाकिस्तानियों को, प्यारे पाकिस्तानियों को जो हमारे बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, जवान हैं, मैं उनको कहूँगा कि आज मुल्क एक डिफाइनिंग मोमेंट पे है। अगर आज भी हम डॉलर कमाने में, पौंड कमाने में, रियाल कमाने में, रमज़ान के चीज़ें ग्राफ रोशी करने में लगे रहे, तो और ये मुल्क अगर खुदा ना खास्ता कोई नुकसान हो गया तो हम आने वाली नस्लों को क्या जवाब देंगे? तो हमें चाहिए कि हम सारी चीज़ों को साथ लेके चलें, लेकिन साथ साथ पाकिस्तान का सोचें। इसका अमेरिका ने नहीं सोचना, रूस ने नहीं सोचना, इंडिया ने नहीं सोचना, किसी ने बाहर से पाकिस्तान ठीक नहीं करना, ये हम लोगों ने करना है, ये हमारी सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बहुत शुक्रिया जी, मैं तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करूँगा। आखिर में हज़रत अल्लामा साहिबज़ादा पीरज़ादा हफीज़ुल्लाह सोहरावर्दी साहब हमारे साथ होते हैं माशाल्लाह हर रोज़, आपका शुक्रिया तशरीफ़ लाए। आज की नशियात में भी चौधरी कामरान अब्बास साहब स्पेशली आप तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। आज की नशियात में हमारे मेहमान बने, आपसे गुफ्तगू रही, हमारे दोनों मेहमानों का शुक्रिया, नात खानी के लिए इमरान गौस साहब, भाई फरीद हुसैन फरीदी साहब। आखिर में ये दोनों मिलकर कलाम पेश करेंगे और हम आपसे रुख्सत लेंगे इंशाल्लाह। कल हमारी आपसे मुलाकात होगी 18वें रोज़े की इफ्तार में। एक मरतबा फिर अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।